नमस्कार, मैं सिद्धार्थ शेखर आपके सामने पंडित नरेंद्र मिश्र की गोरा बादल कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रत्न सिंह को छल से काट किया खिलजी ने, कालजे मिट्टों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़गढ़ में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर ना पद्मिनी का दौला यदि आया, यदि ना रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर आना रत्न सिंह का शीश कतब पाओगे। साई शर्त ना माने तो पीछे पछताओगे। यह दारुण संभाल लेर साथ दौड़ गया रण भर में, यह बिजली की तरह सिटी से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सचिव में मजबूर चूल विजय स्वर में बोला था। रूस्ट में बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, रत्न सिंह की संधि नीति से नाता तोड़ गए थे। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, मन मन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर बिरता का अपमानित नहीं मिट पाया। बोला मैं तो बहुत ऊँचू राजनीति क्या जानूँ, निर्वासित राजमुकुट की हट कैसे पहचानूँ। बोली पद्मिनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर दरा ख्याल मिट गई गाँव नहीं बढ़ने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो पीछे पछताओगे, चितेजी राजपट्टी कुल को दाग लगा जाओगे। यह राणा ने जो कहा क्या वो माफ़ करो सेनानियाँ, कहकर गोरा के कदमों पर झुकी पद्मिनी। रानी यह क्या करती हो, गोरा पीछे हट बोला, और राजपूती गारिमा का फिर दर्द उठाता सोला। महारानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा, प्राण प्रतिष्ठा एक रिंग की ज्योति अग्निगंधा। जब तक गोरा के कंधे पर दूजे शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो, मेलों में देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गोरा नहीं मरे, एक पैर तक सर कटने पर धड़ युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रबंधन भी ना रोक पाएंगे। सब मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू में जैसे जाएगी वीर भवानी, जिसके कारण मिट्टी हुई चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी कुर्बानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यास बताता ज्वाला पी लेने को। गोरा का जैसा सज गए 700 डोले, और बांकुरे बादल से गोरा सेनापति बोले, खबर भेज दो खिलजी पर पद्मिनी स्वयं आती है। अन्य 700 सखियाँ भी वो साथ लिए आती हैं। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगे आंखों से विदा किया था। वो 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था, लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गई, सज गए डोलियाँ पल में, मर मिटने की ओर लग गई थी मेवाड़ी दल में। हर डोली में एक वीरता, 4 उठाने वाले 500 शंकर की गण की तरह समर मत वाले। बजा कुछ का संग सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से 10 दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी जोत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़गढ़ को फिर जी भरकर देखा। कर अंतिम प्रणाम चढ़े घोड़ों पर सुबुत अभिमानी, देशभक्ति के निकल पड़े लिखने वो अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जहाँ पहुँचे डोले एक दिन खिलजी के सरहद में, उधर दूध भी जा पहुँचा खिलजी के रंगमहल में। गोरा का आदेश बोला शहंशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई है, रानी अपने साथ उसने की कलिया भी लाई है। एक मगर फरियाद उसकी फकत पूरी करवा दो, राणा रत्न सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा, कहे फौरन यह हुक्म दिया था, बड़े सुख से मिलने का शाही फरमान दिया था। वह शाही फरमान टूटने गोरा तक पहुँचाया। गोरा झुमते उसी क्षण बादल को पास बुलाए, बोले बेटा अब वक्त आ गया कट भरने का, मातृभूमि मेवाड़ धरा का दूध सफल करने का। यह लोहार पद्मिनी वेश में बंदी रह जाएगा, केवल 10 डोलियाँ लिए गोरा पीछे जाएगा। यह बंधन कर देगा, हम राणा को मुक्त करेंगे, घुड़ सवार को उधर आड़ में तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा है वो सब आंधी मन जाए, और उन्हें चित्तौड़गढ़ पर वो सकुशल पहुँचाए। मेरा लार अगर भेंट खुल जाए वीर तो पलके देर ना करना, और सही से ना पहुँचे तो फिर बढ़कर रण करना। राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यवन को भी उस पर पाँव न धरने देना। मेरे लाडले बादल आ न जाने पाए, तिल तिल कट मरना मेवाड़ी मार न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल, सीने से तुझे लगा लूँ, हो न सके शायद अब मिलन, अंतिम लाड़ लड़ा लूँ। यह कहे बाहों में भरकर बादल को गले लगाए, धरती काम गई अंबर का अंतस मन भर आया। सावधान कहे पुनः पथ पर बड़े गोरा सेनानी, पहुँच रहा झट से मुड़कर बुरी आंखों का पानी।
जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, शान शान कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक खलाली देख नैन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से संकेत था, वह मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब उसने लिया समझ परवीनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी को मोट साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा टिड्डी दल, रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की माँ ने राणा को समझाया, रण मतवाले को रोका, जबरन चितौड़ पथाया। राणा चले तभी शाही सेना ले कर आए, खिलजी के लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकार दुश्मन को भागने जाने देना, रत्न सिंह का शीश काट कर ही वीर दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी शहरों, बादल सिंह ललकारा, हर हर महादेव का गजा नभ भेदी जयकारा। निकल डोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने, काले का खप्पर भरने, तलवारें लगी खटकने। राणा के पट पर शाही सेनापति तनियंग बढ़ा था, पर उस पर तो गोरा हिमगिरी सा अड़ा खड़ा था। क्या जफर से एक कदम भी आगे बढ़ना सकोगे? यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रत्न सिंह तो दूर न, उनकी छाया तुम्हें मिलेगी। दिल्ली के भीषण सेना की ओली अभी जले ही है कि महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा। यह के महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा, लगा काटने से बही समर में रक्त की धारा। लगा काटने से बही समर में रक्त की धारा। खिलजी के असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे, मानो वे तो रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे अग्रित पापों से, फूल खिला रहता है असंख्य कांटों के संतापों से। वह मेवाड़ शहर अकेला लाखों से लड़ता था, बड़ा जिस तरह वीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। बड़ा जिस तरह वीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। इस भीषण रण से दिल्ली की दीवारें गोरा से टकरा कर टूटी थी खिलजी की तलवारें। गोरा से टकरा कर टूटी थी खिलजी की तलवारें, मगर कयामत एक अंत में तल से काम लिया था। गोरा की जंगा पर अरी ने छिपकर वार किया था, वहीं गिरे बीरबल गोरा जफर सामने आया। शीश उतारिया, धोखा देकर मन में हंसाया, मगर वारे मेवाड़ी गोरा का धड़ भी दौड़ा। क्या जफर पर वार की, जैसे सर पर गिरा हथौड़ा, एक बार में शाही सेनापति को चीर दिया था। जफर मोहम्मद को केवल डर ने निर्जीव किया था। जो ही जफर कता शाही सेना का साथ लड़ जा, काका का धड़ देख बादल सिंह महारुद्र सा गजा। अरे कायरो निज वांगड़ो छल से रन करते हो, किस बुट्टे पर जवान मर्द बनने का दम भरते हो। यह के बादल उसी से बिजली बन करके टूटा था, मानो धरती पर अंबर से अग्निशिला छूटा था। ज्वालामुखी फटाओ जैसे दरिया और तूफानी सदिया दोहराएगी बादल की रण रंग कहानी। सदिया दोहराएगी बादल की रण रंग कहानी। अरी का वाला लगा पेट में, आंटें निकल पड़ी थी। जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खींची खड़ी थी। कसकर बांध लिया आंटों को केसरिया पगड़ी से, रंचक डिगाना व प्रलय का सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गए, चक्की बनी पोलादी, मानो खप्पर लेकर रन में लड़ती हो आज़ादी। उधर बीवर गोरा का धड़ अरिदल काट रहा था और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई। उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाए, मगर वह परिणाम वही की जो होना था। उनको तो कण कण अयोग के सोन से धोना था। मेवाड़ी सीमाओं में राणा सकुशल पहुंच गए थे। गोरा बादल तिल तिल कर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही रत्न सिंह पर, लेकिन रंचक आज न आने पाई। गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी, उसने अपनी दो प्यारी ज्वलंत मणियाँ खोई थी। धन्य धरा मेवाड़, धन्य गोरा बादल बलिदानी, जिनके बल से रहा था पद्मिनी का सतीत्व अभिमानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो से लिखी हुई कुर्बानी। धन्यवाद।